गाइस, आज के इस वीडियो में हम अनबॉक्स करने वाले हैं इस सरजू के नेक बैंड ईयरफोन को। जानने वाले हैं क्या क्या रहते हैं इसके फीचर, और इसी ईयरफोन के बारे में मैं आपसे बात करने वाला हूँ। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करना ना भूलेगा, और अगर आप हमारे चैनल पे नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल का आइकॉन भी ऑन कर दीजिए। इससे क्या होगा, हमारे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिला करेगी। सो लेट्स गेट स्ट्रेट टू दी वीडियो। Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you. Let me love you. Don't you give up, nah. तो गाइज, ये रहा सरजू का वायरलेस नेक बैंड स्टेरियो। यहाँ पर नीचे दिया गया हुआ है 15 आवर म्यूजिक टाइम, तो ये बहुत ही कमाल की बात है। और इसके पीछे हमें कुछ टेक्निकल पैरामीटर्स देखने को मिल जाते हैं, तो इसके बारे में मैं आपसे बाद में बात करता हूँ। और यहाँ ऊपर दिया गया हुआ है स्वेट प्रूफ स्पोर्ट्स हेडफोन्स, तो ये भी बहुत ही अच्छी बात है। और हमको नीचे देखने को मिल जाता है हमारा नेक बैंड। तो अभी हम इस बॉक्स को ओपन करते हैं। तो मैं अभी इसको ओपन करता हूँ। तो अभी मैं इसको बाहर निकालता हूँ। तो अभी इस बॉक्स को मैं ज़रा साइड में रख देता हूँ, और हमें पहले देखने को मिल जाता है हमारा नेक बैंड। तो हमें यहाँ पर छोटा सा USB केबल देखने को मिल जाता है, जिससे हम इस नेक बैंड को चार्ज कर सकते हैं। तो अभी मैं इसको भी साइड में रख देता हूँ, और डायरेक्टली मैं अभी इसको बाहर निकालता हूँ। तो अभी हमने इसको बाहर निकाल दिया है। तो इसको पकड़ने के बाद बहुत ही प्रीमियम फीलिंग आती है। तो हमें यहाँ पर सबसे पहले सरजू की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है, और उसके नीचे मॉडल नंबर भी देखने को मिल जाता है, और साइड में भी हमें ये सरजू का लोगो देखने को मिल जाता है। और ये रहे हमारे ईयरफोन्स। लेफ्ट साइड में आपको 3 बटन देखने को मिलेंगे। जो मिडल वाला बटन है, वहां से आप पावर ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो मैं अभी इसको ऑन करता हूँ। तो यहाँ पर आपको ऐसा आवाज़ सुनाई देता है कि वेलकम टू सर्च इंजन म्यूजिक वर्ल्ड। तो ये एक बहुत अच्छा फीचर लगा मुझे कि आपको ईयरफोन से आवाज़ आती है जब वो चालू होता है तब। और यहाँ पर आपको रेड और ब्लू कलर की लाइट देखने को मिल जाती है। जो बटन है, यहाँ से आप वॉल्यूम डिक्रीज कर सकते हैं, और यहाँ से आप वॉल्यूम इंक्रीज कर सकते हो, बढ़ा सकते हो। तो यहाँ पर मैंने इस नेक बैंड ईयरफोन को मोबाइल से कनेक्ट कर दिया है, और मैं आपको अभी इसकी आवाज़ सुनाता हूँ जो ईयरफोन से आ रही है। On a miracle. Say go through the darkest of days, having to heartbreak away. Never let you go, never let me down. Oh, it's been a hell of a ride, driving the edge of a knife. Never let you go, never let me down. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you. Let me love you. तो आपने देखा कि कितनी बेहतरीन आवाज़ आती है इस ईयरफोन से। तो अभी हम इसके कुछ फीचर्स के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहला फीचर है कि हमें इसमें 15 घंटे का म्यूजिक टाइम देखने को मिल जाता है। मतलब बहुत ही कमाल की बात है कि आप 15 घंटे नॉन स्टॉप म्यूजिक सुन सकते हो बिना किसी दिक्कत के, क्योंकि बाकी के जो नेक बैंड रहते हैं उनमें ये फीचर बिल्कुल भी आपको नहीं मिलता है। दूसरा फीचर है कि आपको ये जो नेक बैंड ईयरफोन है, इसको सिर्फ 1 से 2 घंटा चार्ज करना पड़ेगा। उसके बाद आप नॉन स्टॉप 15 घंटे तक म्यूजिक सुन सकते हो नॉन स्टॉप, और 20 घंटे तक किसी भी इंसान से बात कर सकते हो। और तीसरा जो फीचर है वो है कि ये जो नेक बैंड है वो स्वेट प्रूफ है। मतलब जो जॉगर्स रहते हैं या फिर जो जिम को जाते हैं उनके लिए ये नेक बैंड ईयरफोन्स परफेक्ट है। और चौथा फीचर है कि इसके जो ईयरफोन्स की ईयर कप्स है वो बहुत ही कंफर्टेबल है। मतलब आपको कान को बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगा, आराम से किसी भी कान में आराम से बैठ जाता है। पांचवा और आखिरी फीचर है कि इस ईयरफोन के पीछे आपको दोनों की तरफ मैग्नेट देखने को मिल जाता है। मतलब आप रास्ते पे या फिर भागोगे तो आपके गले पे वो लटकेगा नहीं, ऐसे मैग्नेट दिया गया हुआ है। तो ऐसे आप इसको जॉइंट करके रख सकते हैं आपके गले पे, तो ये ज्यादा हिलेगा भी नहीं। तो ये जो सरजू का नेक बैंड ईयरफोन है वो आपको ऑनलाइन नहीं मिलेगा, आपको इसे लोकल मार्केट से खरीदना पड़ेगा। मैंने भी ये लोकल मार्केट से खरीदा था, तो मुझे इसकी
प्राइस 550 रुपीज पड़ी थी। आपको थोड़ी ज्यादा भी पड़ सकती है, थोड़ी वैल्यू होती रहती है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी ऑन कर दीजिए। इससे क्या होगा, हमारे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिला करेगी। अभी के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।